राजकुमारी उदास होकर के बैठी रहती है। तभी उसकी नजर हमारे प्यारे भीम के खिलौने पर पड़ती है, जिससे राजकुमारी खुश हो जाती है और हमारे प्यारे भीम यहाँ पर खेल रहा होता है कि तभी भीम के हाथ से करा निकलकर रथ के पास चला जाता है। राजकुमारी खिलौने के पास जाने लगती है और हमारे प्यारे भीम भी करे के पास जाने लगता है और भीम की मम्मी राजकुमारी को भीम समझ कर गाड़ी में बैठा देती है और यहाँ पर सिपाही भीम को राजकुमारी समझ कर रथ में बैठा देता है। लेकिन यहाँ पे एक डाकू सिपाही का भेष बदल लेता है और भीम को राजकुमारी समझ कर ले जाता है। फिर डाकू साइकिल से भागने लगता है, लेकिन हमारे प्यारे भीम के पास बहुत ज्यादा ही पावर होता है। फिर भीम एक हाथ से ही साइकिल को उठा करके फेंक देता है।